नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस के आप लोग ये दवा लेके आया हूँ कोरेक्स DX। इसका बहुत अच्छा वर्क है। इस सूखी खांसी के लिए है। सूखी खांसी में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसको जो है आप इसकी MRP 145 रुपये। मेडिकल पे लेते समय डेट का ज़रूर ध्यान दें। डेट की है कई जगह आपको छूट मिल जाएंगे 10% 5% का, और नहीं तो आप इसी मेडिकल से कहीं भी आप ले सकते हैं कोरेक्स। और इसको जो है आप दिन में 3 बार यूज करें। ये ढक्कन जो है 10 ml का दिया रहता है, कोई 7 ml का रहता है। दिन में 3 बार यूज करें, सुबह दोपहर शाम, और 10 ml यूज करें। बड़े आदमी, बच्चे जैसे 7 साल 8 साल 9 साल के लिए वो 5 ml, उससे छोटे 3 ml 2.5 ml इस हिसाब से यूज करें। 6 महीना 2.5 साल के बच्चे इसको 3 ml यूज करें। और ना यूज करें छोटे बच्चों के लिए अलग सिरप आता है, उसको यूज कराएं। एडल्ट के लिए 100 ml में होता है कोरेक्स। आप इसे यूज करें। कोई दिक्कत कोई परेशानी होती है तो मैसेज वहाँ संपर्क कीजिए, और नज़दीकी डॉक्टर से आप संपर्क ज़रूर कर लीजिए कि कैसे पिलाना है, क्या करना है। नज़दीकी डॉक्टर आपको बताएंगे इसके बारे में। और दवा साथ में भी लिया जाता है, अकेले भी लिया जाता है। इसी के साथ अपनी बात समाप्त करता हूँ। नमस्कार दोस्तों।